आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताने वाला हूँ जिसका यूज करके आप अपने हैंड स्किल को इम्प्रूव कर सकते हो। अगर आप एक फ्रेशर हो और मोबाइल रिपेयरिंग में अपने हैंड स्किल को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। नॉर्मली बेस्ट ऑप्शन होता है मार्केट से डिफरेंट स्क्रैप बोर्ड परचेज करके उन पे प्रैक्टिस करना, जैसे CPU, eMMC या IC रिबॉलिंग और जंपर प्रैक्टिस। लेकिन प्रॉब्लम ये है, अगर आप एक ही मदरबोर्ड में बार बार प्रैक्टिस करोगे तो वो जल्दी फूल जाएगा या फिर डैमेज हो जाएगा। एंड स्क्रैप बोर्ड हर बार परचेज करना भी एक्सपेंसिव हो सकता है, इसलिए आप प्रैक्टिस के लिए ऐसे टूल्स का यूज कर सकते हो। ये है GTX GT6 माइक्रो शोल्डरिंग प्रैक्टिस बोर्ड। इसमें आपको मल्टीपल प्रैक्टिस ऑप्शन मिलता है, जैसे जंपर पैड्स, 2 CPU पैड्स, eMMC एंड UFS पैड्स, जंपर कनेक्टर, बैटरी कनेक्टर, NFC IC, Wi-Fi IC एंड मोर। इस बोर्ड में आप इजीली रिबॉलिंग, शोल्डरिंग और रिपेयरिंग प्रैक्टिस कर सकते हो।